जब भी हम लोगों को हिकअप्स आते हैं तो हिकअप्स आते ही हम लोग पानी पीते हैं या फिर सांस को थोड़ी देर के लिए रोक लेते हैं। लेकिन क्या आप जानते हो कि ये होता क्यों है? जब भी हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, स्पाइसी फूड खा लेते हैं या फिर खाना खाने के साथ साथ बोलते हैं तो हमारे डायफ्राम के मसल्स इरिटेट हो जाते हैं। डायफ्राम एक डोम शेप की मसल होती है जो लंग्स के नीचे प्रेजेंट होती है और ब्रीदिंग को कंट्रोल करती है। जब ये मसल अचानक से कॉन्ट्रैक्ट करती है तो हवा लंग में झटके से जाती है और वोकल कॉर्ड हिक साउंड करता है। इसी वजह से हमें हिकअप्स होते हैं।